इस टर्बो व्हीसिल को अपनी कार में लगाने के बाद क्या मेरी कार सुपरा बन जाएगी? आइए देखते हैं, मजा आएगा। तो जैसे कि आपको मालूम ही होगा, इस टर्बो व्हीसिल को मैंने अपनी बुलेट के साइलेंसर में भी लगा के देख रखा है और इसमें फूकने के बाद एक सीटी की आवाज भी आती है। मगर इसको अपनी कार में लगाने से पहले मैं आपको अपनी कार की नॉर्मल साउंड सुनाता हूँ। अब मैं इसको लगाना शुरू कर देता हूँ, मगर ये सीधे से लगने का नाम ही नहीं लेता है, तो मुझे अपनी उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है और इसको टेढ़ा लगाना पड़ता है। मगर आवाज सुनने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा YouTube का परिवार पूरे 1 लाख का होने वाला है, तो सब्सक्राइब करके अपना योगदान देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब आप इसकी साउंड सुन लो। सुपरा तो नहीं कह सकते, मगर हाँ काफी इंटरेस्टिंग साउंड जरूर आ रही थी। आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना।